सोचा है कि हमें छींक क्यों आती है, वाई डू वी नीड टू स्नीज। उसके लिए तुम्हें तुम्हारे नाक को समझना पड़ेगा। जो तुम्हारा नाक है, इट्स वन ऑफ द फर्स्ट डिफेंस मैकेनिज्म्स ऑफ योर बॉडी। तो ये नाक के अंदर है ना, एकदम कोमल नाजुक सी त्वचा है और उसके ऊपर छोटे छोटे बाल लगे हुए हैं, जिनका काम है तुम्हारी बॉडी में से डस्ट पार्टिकल्स और एक्स्ट्रा जो फॉरेन पार्टिकल्स है उनको बाहर रखना। जैसे इसे डस्ट या कुछ भी ऐसे अंदर जाएगा और उनको ट्रिगर करेगा तो सीधा एक सिग्नल जाएगा तुम्हारे ब्रेन को। ब्रेन वहां से ऑर्डर भेजेगा, जैसे फुल फोर्स के साथ वो जो भी तुम्हारे नाक के अंदर गया उसको बाहर निकाल देगा। तो सिंपल भाषा में स्नीज इज नथिंग बट तुम्हारा नाक साफ करने का नेचुरल कुदरती मैकेनिज्म। स्नीज आना इज अ वेरी नेचुरल थिंग।